नमस्कार दोस्तों, गुरु नानक केयर्स में सबका बहुत स्वागत है। दोस्तों, समर्स आर ऑन, गर्मियां चालू हैं। अब जैसे जैसे समय बढ़ता जाएगा, विद इन नेक्स्ट फ्यू डेज द टेम्परेचर्स आर गोइंग टू बी एक्सट्रीम इन दिस पार्ट ऑफ द कंट्री। जहां हम रह रहे हैं, नॉर्थ इंडिया की बात कर रहा हूँ, बहुत ज्यादा एक्सट्रीम में जाती है गर्मी। टेम्परेचर्स बहुत बढ़ जाते हैं, 40+ 45 के करीब आ जाता है। अब इस मौसम में क्या करें, क्योंकि प्यास भी लगती है और कोल्ड बेवरेजेस भी पीते हैं, बच्चे बूढ़े सब पीते हैं। कोल्ड ड्रिंक्स का ट्रेंड चल पड़ेगा, आइसक्रीम्स चलेंगे और बर्फ वाला पानी, बर्फ के प्रोडक्ट्स लाइक करते हैं सब, इस मौसम में चलेंगे। अब दोस्तों, आज बहुत इंपॉर्टेंट बात करेंगे। इस कारण से समर्स में भी देखा गया है कोल्ड एंड कोराइजा के सिम्टम्स आते हैं, कफ के सिम्टम्स आते हैं, समर्स में भी फीवर होता है बिकॉज ऑफ दिस मेन पर्टिकुलर रीजन। दोस्तों, इसे हम कहते हैं समर कोल्ड या समर कोराइजा। आज बात करेंगे समर कोराइजा की। कारण मैं आपको बता ही चुका हूं, क्योंकि बिल्कुल एक्सट्रीम में टेम्परेचर रहता है। अब इमेजिन कीजिए 40+ टेम्परेचर है, इतनी गर्मी है, और अचानक से हम एकदम ठंडा कुछ पानी पी लें, आइस कोल्ड वाटर पी लें, आइसक्रीम खा लें या कोल्ड ड्रिंक ले लें, कुछ ऐसा ठंडा लें। अब देयर इज अ मिसमैच, दैट इज एक्सट्रीम हाई टेम्परेचर ऑन द आउटसाइड, और इवन ये कोल्ड हम कुछ अंदर सेवन ले लें, तो उस वजह से जो मिसमैच रहता है, ड्यू टू विच नेजल सिम्टम्स प्रोनाउंस हो जाते हैं। कठार जिसे हम कहते हैं, नाक से डिस्चार्ज आता है, खांसी छिड़ जाती है, गले में थ्रोट में इरिटेशन रहती है, इन्फ्लामेशन हो जाती है, टॉन्सिल्स इन्फ्लेम हो जाते हैं। ऑल दीज आर द कोराइजा सिम्टम्स। इसे हम समर कोराइजा कहते हैं या समर कोल्ड इन जनरल, सिंपल टर्म्स में कहें तो। आज बात करेंगे दोस्तों बहुत ही बेहतरीन और सिंपल लैंग्वेज में बात करेंगे, और बहुत ही इंपॉर्टेंट मेडिसिन की, टोटली बेस्ड ऑन होम्योपैथी। दोस्तों, वी आर ट्रूली ब्लेस्ड विद होम्योपैथी और टॉप की दवाएं। और याद रखिए दोस्तों, एक्यूट केसेस जैसे ही ये छिड़ जाती हैं, सडन ऑनसेट होता है, तो वहां हम इमीडिएटली दें तो वहीं रोकथाम हो जाएगी, प्रॉब्लम आगे बढ़ेगी नहीं, एग्रोवेट नहीं होगी। और अगर कई बार देखा है, हर मौसम में ऐसा होता है, हर गर्मियों सीजन में ऐसा होता है, और वो प्रॉब्लम जो है क्रॉनिक बन जाती है, वहां कौन सी दवाएं दें। बने रहिए मेरे साथ दोस्तों वीडियो के एंड तक, सो दैट थॉरो एंड कंप्लीट नॉलेज रहे। एंड काइंडली मेक अ नोट ऑफ इट। जो मेडिसिन की बात करेंगे, श्योर शॉट थेरेपी है दोस्तों, श्योर शॉट रेमेडीज की बात करेंगे, हम सबको बेनिफिट मिले। दोस्तों, अगर तो एक्यूट अटैक रहता है, सडन ऑनसेट रहता है, बिकॉज ऑफ ऑल दीज रीजंस, ठंडा पानी पी लिया बर्फ वाला, कोल्ड ड्रिंक्स लिया, आइसक्रीम खा ली बच्चों ने, बड़ों ने, किसी ने, तो उस वजह से जो नेजल सिम्टम्स प्रोनाउंस्ड रहते हैं, जो समर कोराइजा समर कोल्ड होता है, बहुत इंपॉर्टेंट टॉप की दवाएं दोस्तों नोट कीजिए। सबसे पहले तो एकोनाइट 30 पोटेंसी में हम दे सकते हैं, और उसके साथ जेलसीमियम डज वंडरफुल रोल अदा करता है। ये जेलसीमियम अगेन 30 पोटेंसी, इन दोनों के दोस्तों 2 ड्रॉप्स देंगे। अगर एक्यूट केस है, सडन ऑनसेट अभी हुआ ही है, एकोनाइट 30 के 2 ड्रॉप्स हर आधे घंटे बाद दें। और जो जेलसीमियम 30 है, दैट वी कैन गिव एवरी 2 आवर्स, 2 बूंदें हर 2 घंटे बाद इन एक्यूट केसेस। और यकीन मानिए, अगर सुबह हमने ट्रीटमेंट शुरू किया है, इवनिंग तक 100% रिलीफ मिलना है। दीज आर 2 ब्यूटिफुल ड्रग्स, एकोनाइट 30 एंड जेलसीमियम 30। दोस्तों, इन केस अगर नेजल सिम्टम्स ज्यादा प्रोनाउंस्ड हैं, छींकें आ रही हैं, नाक से नजला बह रहा है, द टिप ऑफ द नोज वहां दर्द रह रहा है, और ये जो साइनसेस हैं यहाँ पेन रहती है, इन्फ्लेम्ड रहते हैं, तो वहां हमने कौन सी मेडिसिन साथ जोड़नी है दोस्तों? जेलसीमियम 30 काम करेगी, और साथ में एलियम सिपा 30 ये जरूर ऐड करनी है इफ द नेजल सिम्टम्स आर मोर प्रोनाउंस्ड। अगेन यही जेलसीमियम 30 एंड एलियम सिपा 30 दोनों हम देंगे दिन में 3 बार, 2 ड्रॉप्स। मिक्स नहीं करना, ख्याल रखिए दोस्तों, अलग अलग 5 मिनट की गैप में हम दे सकते हैं दोनों मेडिसिन को, जेलसीमियम 30 एंड एलियम सिपा 30 दिन में 3 बार। और अगर देखें दोस्तों, कई बार फीवर भी हो जाता है, बुखार हो जाता है, बिकॉज ऑफ ऑल दीज रीजंस, शरीर बहुत तपता है, हेडेक, फ्रंटल हेडेक और टेम्पल्स में दर्द रहता है, और ये सडन हुआ बिकॉज ऑफ दीज रीजंस। समर कोराइजा जिसमें फीवर साथ में अटैच है, वहां दोस्तों हम ये मेडिसिन तीनों देंगे, एकोनाइट 30, जेलसीमियम 30 एंड यूपाटोरियम पर्फ 30, ये जरूर ऐड कीजिएगा दोस्तों, फीवर के लिए बहुत ही बेहतरीन ड्रग है। एकोनाइट 30, जेलसीमियम 30 एंड यूपाटोरियम 30, इन तीनों की 2 बूंदें दिन में 3 बार अलग अलग से देनी है, 5-5 मिनट के गैप में हम दे सकते हैं।
और बहुत बेहतरीन दोस्तों इन केस ऑफ समर कोल्ड विद फीवर। अब कई बार देखा है दोस्तों इन केसेस ऑफ कफ, क्योंकि थ्रोट भी इन्वॉल्व रहती है, गले में खराश रहती है, टिकलिंग रहती है, जिस वजह से खांसी छिड़ जाती है और गले में रेशा गिरता है, बलगम गिरती है। नेजल सिम्टम्स तो हैं ही, लेकिन कफ मोर प्रोनाउंस्ड है। अगर ऐसा कुछ है तो वी हैव गॉट एन एक्सीलेंट GNC, गुरु नानक केयर्स यूनिवर्सल कफ फॉर्मूला। जी हाँ दोस्तों, नोट कीजिएगा HAS। H इज फॉर हैपरसल्फ, बहुत बेहतरीन ड्रग दोस्तों। A इज फॉर एकोनाइट अगेन, एंड थर्ड इज स्पॉन्जिया। तीनों देंगे हम दोस्तों 200 पोटेंसी में, हैपरसल्फ 200, एकोनाइट 200 एंड स्पॉन्जिया 200। काइंडली मेक अ नोट ऑफ इट, इन तीनों को हमने सिंगल वायल में मिक्स नहीं करना, बिकॉज दोस्तों होम्योपैथी डज नॉट अलाउ इट, इट इज नॉट परमिसिबल, और रादर वी शुड नॉट मिक्स देम, क्योंकि दोस्तों तीनों बहुत बेहतरीन ड्रग्स हैं, तीनों का अलग अलग रोल है। इन केस अगर हम मिक्स करते हैं तो ये इंटरफियर करेंगे एक दूसरे के रोल में, विच इज नॉट अलाउड इन होम्योपैथी। डाइल्यूशंस वी कैन नॉट मिक्स, वी शुड नॉट मिक्स, इसलिए 5 मिनट के गैप में वैसे ही दीजिए दोस्तों। हैपरसल्फ दे के 5 मिनट का गैप, देन वी गिव एकोनाइट एंड देन स्पॉन्जिया। इन केसेस ऑफ ड्राई कफ, अगर कफ रहती है तो वहां हम ये तीनों मेडिसिन देंगे। दिस इज द परफेक्ट फॉर्मूला, गुरु नानक केयर्स यूनिवर्सल कफ फॉर्मूला। और इसके साथ जोड़िए दोस्तों, बहुत ही यूनिक कॉम्बिनेशन बता रहा हूं मैं आपको, मदर टिंचर्स कैन बी सेफली मिक्स्ड, वो हम तैयार कर सकते हैं। एक 100 ml की बॉटल लीजिए एंड मेक अ नोट ऑफ इट, 2 वेरी इंपॉर्टेंट कफ रेमेडीज। वन इज जस्टिशिया, मदर टिंचर जस्टिशिया Q, इसका हमने जिक्र किया है, वीडियो डाला हुआ है, लिंक डाल दूंगा, देख लीजिएगा एक बार, डिटेल में बात की हुई है जस्टिशिया की। इट्स अ स्पेशल मेडिसिन फॉर रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट इन्फेक्शंस। एंड सेकंड वेरी इंपॉर्टेंट मेडिसिन इज ग्लाइसिराइजा ग्लैब्रा। दोस्तों ये भी Q फॉर्म में, मदर टिंचर फॉर्म में देंगे। दीज ऑल आर प्योर फॉर्म्स ऑफ होम्योपैथिक मेडिसिन अवेलेबल इन द फॉर्म ऑफ मदर टिंचर्स। ग्लाइसिराइजा दोस्तों इसका कॉमन नेम आप समझ जाएंगे, मुलेठी कहते हैं दोस्तों हिंदी में, आयुर्वेदा में मुलेठी है। स्वीट वुड जिसे हम इंग्लिश में बोलते हैं, जो बार्क ऑफ द ट्री, वो जो चबाते हैं तो मीठा रस आता है, और जो थ्रोट के सिम्टम्स हैं, कफ के सिम्टम्स हैं, उसमें बहुत ही रिलीफ मिलता है। एंड व्हेन दीज 2 ब्यूटीफुल रेमेडीज, कफ रेमेडीज आर मिक्स टुगेदर, याद रखिए 100 ml बॉटल में 50 ml जस्टिशिया डालेंगे Q और 50 ml डालेंगे ग्लाइसिराइजा Q, 50-50 के रेशो में मिक्स करेंगे। कॉक एंड स्टॉपर अच्छे से टाइट कीजिए, शेक इट अगेंस्ट द पाम ऑफ योर हैंड, 4 से 5 बार शेक कीजिए, और ये बहुत ही बेहतरीन GNC कफ फॉर्मूला तैयार। गुरु नानक केयर्स कफ फॉर्मूला दोस्तों फॉर ऑल काइंड्स ऑफ कफ्स। याद रखिए किसी तरह की कफ हो, इट कैन बी अ स्मोकर्स कफ, इट कैन बी एलर्जिक कफ, एजमा की कफ जिसे हम दमा में एकदम से अटैक छिड़ जाता है ना, वो वहां हम दे सकते हैं एजमा कफ। और ब्रोंकाइटिस हो, बहुत कॉमन है ब्रोंकाइटिस, जो लंग्स की इन्फ्लेमेशन हो जाती है ब्रोंक्यूल्स में, ब्रोंकाइटिस, वहां भी हम ये फॉर्मूला दे सकते हैं। बहुत ही बेहतरीन इसका रोल है दोस्तों। डोजेज समझ लीजिए, 20 ड्रॉप्स हम देंगे एक्यूट केसेस में दिन में 3 बार, 1/4 गिलास गुनगुना पानी, दिन में 3 बार, सुबह दोपहर शाम। इस GNC यूनिवर्सल कफ फॉर्मूला का 20 ड्रॉप्स दिन में 3 बार, और ओवर पीरियड ऑफ कंटिन्यूटी में दीजिए। अगर क्रॉनिक केस है तो ओवर अ पीरियड ऑफ टाइम, excellent relief from all kinds of cough. It has been a time, it is a tested formula दोस्तों, क्लिनिक में हम बहुत यूज करते हैं और बहुत अच्छा रिजल्ट है इसका। आई होप ये सब फॉर्मूले आपने नोट किए होंगे, और ये जो फाइनल यूनिवर्सल का फॉर्मूला है और GNC कॉम्बिनेशन है, ये जरूर एक बॉटल तैयार कर लीजिए, ऊपर स्टिकर लगा लीजिएगा GNC कफ फॉर्मूला लिख के, सो दैट कभी भी कफ, किसी को भी, बच्चों में हाफ डोजेज दे सकते हैं, बड़ों में फुल डोजेज दीजिए, कहीं भी किसी को कफ हो तो इमीडिएटली स्टार्ट कीजिए GNC यूनिवर्सल कफ फॉर्मूला। दोस्तों ऐसी और बात करेंगे अगले वीडियो में, फिर बने रहिए गुरु नानक केयर्स के साथ। टेक केयर ऑफ योर हेल्थ, जल्दी मिलेंगे, एंड गॉड ब्लेस।